अस्सलामुअलैकुम जी वीवर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ दरियाए रावी के पुल के पास। आवाम का आप देख सकते हैं कि हजूम काफ़ी ज़्यादा इकट्ठा हुआ है, जो कि पानी की रफ़्तार देखने आए हुए हैं और पानी को देखने आए हुए हैं। यहाँ पे पानी की रफ़्तार देख सकते हैं कि काफ़ी तेज़ है। रात का अंधेरा होने की वजह से बहुत ही कम आपको जो है ना वो व्यू नज़र आ रहा होगा। लेकिन बात करते चलें कि शाहदरा टाउन के अंदर जो सैलाब का रेड अलर्ट जारी किया हुआ है, तो इस वक्त ये रावी का पुल है, ठीक है। ये बिल्कुल सामने आप देख सकते हैं आवाम खड़ी हुई है, ये पानी है। और बंद की बात करते चलें तो बंद काफ़ी ऊपर है अभी। ये बिल्कुल सामने आपको जो है जहाँ पे लाइट्स वगैरह नज़र आ रही हैं, ये रावी का बंद है। नो डाउट कि पानी बहुत ज़्यादा आया हुआ है, लेकिन पानी उन इलाकों में ज़्यादातर जा रहा है जहाँ पे जो एरिया कुछ रावी से नीचे है। सेकंड चीज़ ये है कि पानी की रफ़्तार जो है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से पानी यहाँ से गुज़र रहा है। नो डाउट पानी पीछे से आ भी रहा है, लेकिन पानी गुज़रता भी जा रहा है। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे सब लोगों को, और वो इलाके जिन लोगों में पानी आ चुका हुआ है अल्लाह ताला उनको भी अपने रहमत और साथ में उन लोगों को अल्लाह ताला हिम्मत भी दे इससे निपटने के लिए। तो पानी काफ़ी तेज़ है, लेकिन शाहदरा टाउन को मेरे ख़्याल से इस वक्त इतना ख़तरा नहीं है जितना कि शाहदरा टाउन से आगे और बैक साइड पे जो एरियाज़ हैं, जैसा कि कुछ गांव हैं, बापकूवाल वगैरह है। इसके अलावा कालाकतई रोड के ऊपर जो है वो बंद के ऊपर माइंस वगैरह के लिए ड्रिल वगैरह उन्होंने कर लिए हुए हैं कि जैसे ही ज़रूरत पड़े माइंस लगा के उसको ब्लास्ट कर दिया जाए। तो इस वक्त जो है वो हालात तो काफ़ी गमगीन है, लेकिन आवाम को देखते चलें तो आवाम बजाय परेशान होने के, आवाम जो है एक पिकनिक पॉइंट बना के बैठी हुई है इसको। तो ये थी इस वक्त की करंट सिचुएशन। टाइम आपको बताता चलूँ तो 11:18 हो चुके हैं रात के। तारीख की बात करते चले तो 28 तारीख है आज। ये बिल्कुल सामने रावी का पुराना पुल है, ये नया पुल है। इसी के साथ मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।